मलेशिया के कुआलालंपुर एयरपोर्ट पर आज मौसम काफी शांत है। साल 2014 चल रहा है। आज 7 मार्च है और इस समय रात के 11:11 हो रहे हैं। मलेशिया एयरलाइंस की फ्लाइट 370 में इस समय फ्यूल डाला जा रहा है, कार्गो और फूड स्टोर किया जा रहा है और पैसेंजर्स एक एक करके अपनी सीट पर बैठ रहे हैं। इस फ्लाइट में बैठने वाले इन 227 पैसेंजर्स को अभी 1% भी अंदाजा नहीं है कि अगले कुछ घंटों में जो घटना इन सबके साथ होने वाली है वो इतिहास की सबसे बड़ी एविएशन मिस्ट्री बन के रह जाएगी। एक ऐसी घटना जिसके बारे में ना तो कभी इन पैसेंजर्स ने सपने में भी सोचा होगा और ना ही सालों साल बाद दुनिया इस बात पर विश्वास करेगी कि उस रात को ऐसा कुछ हुआ भी था। इन सभी 227 पैसेंजर्स में 5 इंडियंस भी हैं। 3 तो हैं ये विनोद कोलेकर, चेतना कोलेकर और इनका बेटा स्वानंद कोलेकर जो मुंबई के रहने वाले हैं और अपने बड़े बेटे संवेद से मिलने बीजिंग जा रहे हैं। उसके अलावा चंद्रिका शर्मा और क्रांति शीर्षद भी मौजूद हैं। इस फ्लाइट में 2 इन्फेंट्स भी मौजूद हैं और इन सभी पैसेंजर्स के अलावा 12 लोग इस फ्लाइट में और हैं, 10 तो क्रू मेंबर्स और 2 पायलट्स।